नमस्कार। जसवंत योगा कौशली में आपका स्वागत है। आज मैं आपको अस्थमा के बारे में बताऊंगा कि अस्थमा एक ऐसी बीमारी है जिसमें आदमी न जीता है न मरता है। सांस लेने में दिक्कत होती है, खांसी जुकाम, आईसाइट वीक हो जाती है। तो उस बीमारी को दूर करने का बिल्कुल साधारण सिंपल तरीका आपको, जैसा आप जानते हैं, मैंने पिछली वीडियो में बताया, हमारा शरीर 5 तत्वों से मिलकर बना है। अग्नि, वायु, आकाश, पृथ्वी और जल। ये पांचों उंगलियां इन 5 तत्वों की रिप्रेजेंटेटिव है। अस्थमा के अंदर आपके वायु तत्व और आकाशीय तत्व अनबैलेंस हो जाते हैं। उसके लिए आप पहली 2 उंगली, फर्स्ट 2 फिंगर्स पे टिप्स को टिप से भिड़ाइए, बाकी उंगलियां सीधी रखिए। इस मुद्रा में आप 15 मिनट दिन में 3 बार बैठें और फिर अपना अनुभव महसूस करें कि कितनी आपकी दवाई की डोज कम होती जा रही है। आप खुद महसूस करेंगे। आप जो इनहेलर लेते हैं, जो पंप लेते हैं, एक कंटेनर से आप बोतल के ऐसे तोड़ करके शीशी कैप्सूल्स को ऐसे खींचते हैं, जिसको रोटावेटर बोलते हैं, उन सब से आपका छुटकारा हो जाएगा। धीरे धीरे वो अपने आप, जैसे जैसे आप इस मुद्रा को करेंगे वैसे वैसे आपकी जो इनहेलर है, जिसको आप पंप बोलते हैं, और जो रोटावेटर्स है, वो सब की डोज ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। जो भाई अस्पताल में एडमिट है वो भी बैठे बैठे ऐसे कर सकते हैं, लेटे लेटे भी कर सकते हैं। आप टीवी से देखते समय या घर में बातें करते समय कभी भी ऐसे बैठ सकते हैं। जिन भाइयों बहनों के खांसी जुकाम तुरंत होता है, वो इस मुद्रा में बैठ करके देखिए। ये एक मैजिक मुद्रा है। 2008 से लेकर अब तक मैंने इस मुद्रा विज्ञान को बहुत पढ़ा, बारीकी से समझा, उसके बाद मैंने ये वीडियो बनाई है। आप इस पर अमल करके देखिए 1 महीना, और इसके रिजल्ट जरूर शेयर करें। आपके जिस भी नियर डियर को अस्थमा की प्रॉब्लम है, मुझे भी थी, मैंने अपना इसी मुद्रा से ठीक किया है। तो आपके जिस नियर डियर को है उसको ये मुद्रा बताइए, फॉरवर्ड कीजिए, वो बार बार इसको देखकर समझे। पहली 2 उंगलियों के, इंडेक्स फिंगर और मिडल फिंगर, जिसको बड़ी उंगली बोलते हैं, इन दोनों उंगलियों के टिप्स को अंगूठे के टिप्स से भिड़ाना है, टच करना है, बाकी 2 उंगलियों को सीधा रखना है। बस इतना करके देखिए। उसके बाद आपके अनुभव बताएंगे कि आप में कितना बदलाव आया। करेंगे तभी पता कर पाएंगे आप कि ये मुद्रा अच्छी है या नहीं है, इफेक्टिव है या नहीं है। एक बार 1 महीने के लिए इसको करके देखिए। आपको किसी तरह का नुकसान होने की कोई चांस नहीं, फायदा निश्चित होगा। आशा करता हूँ जिन भाई बहनों को खांसी जुकाम है, एलर्जी है, छींकें आती है, वो इसको करके देखें एक बार 1 महीने के लिए, और फिर देखिए आपकी लाइफ बदल जाएगी। इस अभियान में भाग लेने के लिए, अपने और साथियों को साथ जोड़ने के लिए, वह समाज को जागरूक करने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।